निश्चित भाव से सामान कथा आम कह विजयलक्ष्मी जे गोटे कबाड़ी खाना जो कबाड़ी खाना मात्र सामान्य जो बैटेरी रुहे आ प्लास्टिक जिनस रुहे और एत बड़ विस्फोरण जिनस केवे नथिबो गोटे कबाड़ी खाना पाखापाखि 3टी जिला को शब्द शुभ पाखापाखि 100 रू 150 किलोमीटर व्यापी शब्द व्यापीब तो आम तो केवे फिल करना जो वयस्क लोक मैंने से भी से जो ऑफिसर जी प्रतिक्रिया दौले सी जड़े वयोज्येष्ठ व्यक्ति कहवा कथा सी फिल करना आम सहित किसी कॉलेज छात्री अच्छा प्रतिक्रिया नवा देखिए आप कॉलेज रू घर को जाऊे आप कहते तो किपरि कौन समय कौ समय कौन शुणिले 10:45 आम घर को आसलु तापर हूँ गोटे साउंड है 15 मिनट देखा बस गलु देखलु किपरि साउंड है केमती गोटे जो साउंड जो बाण फुटला परी कि बम विस्फोरण परी से साउंड टाक आप किपरि फील कले सेटा बाण फुटला बेले मते सुबिला से दूसरा आम बस गलु आपन को से साउंड सुबी आप जो कॉलेज घर को फेर आज्ञा कौन साउंड सुबिला बाण फुटला बेले साउंड सुबिला तो आम घर को जाइलु आसिक पार्क रे बसे कौन भाबुछनी भूमिकंप बोली अनुमान करछनी ना कोन भूमिकंप बोले लागुची बोधे आपण से जो विस्फोरण साउंड सुबिला जो वाइब्रेशन जो थरी जिबार किछि मुहूर्त में जो थरी जिबार कहा जाउची आपण ताको अनुभव करछनी कि अनुभव तो टिके टिके लागिला तापर आम बसलु आपण को अनुभव हेछि जे शब्द सुबिछ आपण को आज्ञा केमती शब्द सुबिला किछि गोटे फुटले टाइप रो शब्द हला तापरे आमे आसिक एट अछु सांग मन समस्ते आपण मन रे भय अछि कि जे एमती कोन हैला बोली भय भी थले कि हां कहले कि भूमिकंप हैला बोली किंतु एडा किछि फील हैलानी केवल गोटे साउंड टाइप रो सुबिला देखुले विजयलक्ष्मी जो कॉलेज छात्री मैंने अच्छा से सामान प्रतिक्रिया रही से शब्द को शुणी जेहेतु जानवाहन चली रास्ता से जो भाइब्रेसन बहुत कम जेहेतु अल्प समय भाइब्रेसन रही जो भूकंप जो कहुपे जो जो भूकंप होती समस्ते अनुभव करना कि पाखापाखि जी कह अधिकांश लोक से जो शब्द प्रचंड शब्द को समस्ते प्राय अनुभव कर तेणु कहुपे जो 3टी जिला भितर जो शब्द शुभी प्राय सबू जिलू जो 3टी केन्दुझर जाजपुर और भद्रक पाखापाखि सबू जिलावासी पाखापाखि 70% जी कह अधिकांश लोक ए शब्द को अनुभव कर विजयलक्ष्मी निहाती भाव में जमती आप कहते यहाँ गोटे जमी मृदु भूमिकंप हुए से गोटे आशंका करा किंतु वर्तमान समय गोटे कौन से जिनस भी क्लीयर हो पानी स्पष्ट हो पानी कौन थिला घटना किंतु अनिल तथापि माने कौन सूचना आसी पारुची जे कौन हेई पारे जमती आप गोटे कबाड़ी खाना निया लगी हुए तो विस्फोरण होई पारे तार शब्द शुणा जाई पारे किंतु गोटे 2015 मसीहार आप भूमिकंप कथा मन पकातु नेपाल जो भूमिकंप होता से सेमती गोटे साउंड होता गोटे जोर से साउंड होता भूमिकंप होता जदि भी भूमिकंप हो तो 100 किलोमीटर जाए शब्द केमती शुणा कौन अनुमान करा वर्तमान समय विजयलक्ष्मी देखा जाजपुर जिला जेहेतु कौन भूमिकंप जोन अधीन में रोनी और जिते बड़ बड़ भूमिकंप हुए से समय सामान्य किसी मात्रा जाजपुरवासी हूँ कि भद्रकवासी हूँ तार झटका अनुभव करती किंतु ये जो कथा कहुच्छी आज 10:45 समय जो शब्द शुभिला पाखापाखि ओडिशा को छाड़देले पाखापाखि केन्दुझर भद्रक और जाजपुर ये जो 3टी जिला लागिक रही 3टी जिलावासी शब्द को शुणी जहाँ खबर आसूची तेणु आम विजयलक्ष्मी कहीपर प्रथम खबर आसला जेहेतु कोरेई स्टेशन में 2 दिन पूर्व दुर्घटना होता और कौन से बड़ बड़ मरामती कम चली कौन विस्फोरण होता पारे कि कौन कार्य कराफल विस्फोरण होती किसी सामाजिक गणमाध्यम एमती सूचना आसला किंतु जेहेतु कोरेई जो स्टेशन रही है बर्तमान समस्त कार्य शेष होती ट्रेन चलाचल स्वाभाविक होती कौन कार्य एमती चलनी विस्फोरण हबार अंपटे आउ गोटे खबर आसला जेहेतु किसी समय पूर्व ऋषि पाखापाखि 10 रू 10:15 मध्य जो रही 16 नंबर जातीय राजपथ कोरेई निकट में से गोटे कबाड़ी खाना रही से गोटे भयानक अग्निकांड घटी तेणु सेठार कौन विस्फोरक सामग्री विस्फोरण होता पारे बोली लोक मैंने प्रथम आलोचना कले किंतु वास्तव देखी जब विजयलक्ष्मी देखा जेहेतु कोरेई ठारू धामनगर भद्रक धामनगर जो डिस्टेंस पाखापाखि रही 60 रू 70 किलोमीटर तो जो गोटे कबाड़ी खाना सामान्य कबाड़ी खाना जो भयावह अग्निकांड होता चित्र आम देखीचु से एत बड़ अग्निकांड भी आम कहीपर एत बड़ गोटे सामग्री रही जहाँ विस्फोरण है भद्रक धामनगरवासी शुणिले केन्दुझरवासी शुणिले पूरा जाजपुर कहतु कालियापाणी कहतु कथा कहतु तो ये जाजपुर सहर कथा कहतु यार डिस्टेंस 100 किलोमीटर पाखापाखि तेणु पाखापाखि जब रहा 100 रू 150 किलोमीटर परिव्याप्त अंचल समस्ते शब्द को शुणी
तेणु आम से कथा को आउ थे दोहराइक चाहूँ जाजपुर भद्रक केन्दुझर एक मृदु भूमिकंप होता ही पारे कारण पूर्व जो भूमिकंप अनेक समय होती विस्फोरण साउंड लोक मैंने शुणी था तेणु ये जो साउंड शुणी जो हल्का झटका अनुभव कर कारण जो सरकारी ऑफिस आम रही से जो स्क्रीन खसी पड़ा तो ये तो गोटे प्रमाण दे पारे जो मृदु भूमिकंप निश्चित जाजपुर और भद्रक केन्दुझरवासी अनुभव कर जहाँफल जो प्रचंड साउंड शुभी और जो किसी सहरवासी कथा कहते आम जो कॉलेज छात्री सहित आलोचना करते समस्ते से शब्द को शुणी यह कहुपे गोटे मृदु भूमिकंप 3टी जिलावासी अनुभव कर विजयलक्ष्मी निहाती तो गोटे मृदु भूमिकंप बोली गोटे वर्तमान समय प्राथमिक भाव में अनुमान करा जाउछि किंतु किछि गोटे स्पष्ट होइनी जे हेछि कोन कारण जो चित्र आपण देखुछन्ते एक कबाड़ी खाना रे केमती निया लागि छै ताको आयत करबा पई केमती दुईटी दमकल गाड़ी मध्ये लागि छी तो ये जो चित्र आपण देखुछन्ते कबाड़ी खाना रे निया लागिबा फल रे ताको लिभेबा को वर्तमान समय रे जहाकी कबाड़ी गोदाम धनेश्वर छक निकट रहिछि ताको वर्तमान समय रे लिभा जाउछि तो दुईटी दमकल बाहिनी आसी पहुंचिछन्ती जाजपुर कोरेई थाना धनेश्वर छक रे हेछि अग्निकांड गोटिए कबाड़ी खाना रही जो सेठी अग्निकांड होइछि तो सही स्थानीय अंचल में अग्निकांड घटिबा परे निया लिभेबा पाई बा निया को आयत्त करबा पाई वर्तमान समय चेष्टा जारी रही किंतु आउ गोटे पटे लोक मैंने जितेबाला गोटे प्रचंड शब्द अनुभव करछंती से शब्द कोठू आसिला कौन थिला से शब्द ताकू नेकी मध्य समस्तक भितरे एबे भी गोटे भय रही।